तो क्या यार, आज मैंने ये पेरोड्स खरीद कर कोई बड़ी गलती तो नहीं कर दी? इसलिए कैसे ऐसे नहीं हो सकता। लेकिन ये हो चुका है, वो क्यों वो मैं बताता हूँ। तो बात कुछ ऐसी है कि मैं जब अपने घर से निकलता हूँ तो मुझे एक मिलता है पेरोड बेचने वाला। तो मैं क्या देखता हूँ कि उनमें से एक का पाँव नहीं है। मुझे पता है कि आपको यकीन नहीं आएगा, लेकिन ये आप खुद अपनी आंखों से देख लो। तो अब आप ही बताओ कि मैंने इनको लेकर अच्छा काम किया या सबसे बड़ी गलती कर दी? मुझे तो यार ये अच्छा काम लगा, बाकी अपनी राय आप मुझे कमेंट में बता देना। तो राम निकला रे, देव मानुस निकला। बाकी अगर आपको आज का मेरा मिनी व्लॉग अच्छा लगे तो यार वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए